क्या था? कौन? मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। क्या लबे सीरी सा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन। तो कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं। मैं मुक जावा नजर लग जे पर मेरी हसरत नहीं कर सकता। आप भी दस दे वे क्यों तुर गए। मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।